नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे एस्कोरिलेलेस कफ सिरप के बारे में। एस्कोरिलेलेस कफ सिरप एक कॉम्बिनेशन दवा है जिसका इस्तेमाल बलगम वाली खांसी के इलाज के लिए किया जाता है। नाक, सांस नली और फेफड़ों में बलगम को पतला करता है जिससे बलगम को बाहर निकलना आसान हो जाता है और नाक बहना, चीखना, खुजली और आंखों से पानी निकलने की समस्याओं से भी राहत देता है। और इसका डोजेस की बात करें तो फुल एडल्ट यानी कि बड़ों में खाना खाने के बाद 10 से 20 ml दिन में 2 से 3 बार दी जाती है और बच्चों में जिनकी उम्र 12 साल से लेकर 17 साल के बीच है 5 ml से लेकर 10 ml दिन में 2 से 3 बार डॉक्टर की सलाह से दी जाती है। और आप जब भी एस्कोरिलेलेस सिरप यूजिंग में लेते हैं तो कम से कम 30 मिनट यानी कि आधे घंटे तक पानी के सेवन बिल्कुल भी ना करें। ऐसा करने से आपकी सिरप का रिजल्ट और भी ज़्यादा बेहतर देखने को मिलेगा। और इसका MRP है 118 रुपया। एस्कोरिलेलेस सिरप का कुछ साइड इफेक्ट होता है जैसे कि मुख और गले का सूखना, स्किन एलर्जी, उल्टी आना। अगर आप एस्कोरिलेलेस सिरप लेना चाहते हैं तो डॉक्टर की सलाह जरूर लें। और मेरा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करना। थैंक यू।